अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो कार मेंटेनेंस के बारे में है और आज इसमें हम बात करेंगे कि मित्सुबिशी लांसर का एक बहुत इम्पॉर्टेंट सेंसर जिसे केम शाफ्ट पोजीशन सेंसर कहते हैं, उसको रिप्लेस कैसे करना है और अगर वो ख़राब हो तो गाड़ी में क्या प्रॉब्लम आती है। तो एक और इम्पॉर्टेंट सेंसर है टेम्परेचर सेंसर, उसके क्या फंक्शंस हैं वो किसी दूसरी वीडियो में उसमें बात करेंगे। आज हम सिर्फ केम शाफ्ट पोजीशन सेंसर पे ही बात करेंगे। तो ये बहुत अहम सेंसर है, अगर ये ख़राब हो तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होती, और अगर स्टार्ट हो जाए, अगर गाड़ी ठंडी हो तो स्टार्ट हो सकती है, लेकिन गर्म होने के बाद में जब ये काम छोड़ देता है तो फिर उसमें गाड़ी में प्रॉब्लम आ सकती हैं, और अगर आप बंद करें दोबारा स्टार्ट करने की कोशिश करें तो स्टार्ट नहीं होगी। तो ये सेंसर जो है, ये जो ECU है, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट जो है, उसके साथ कनेक्टेड होता है और ये इंजन की मतलब जो क्रैंक की पोजीशन है और फायरिंग का जो सिस्टम है उसको कंट्रोल करता है। और अगर ये ठीक ना हो तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होती। तो चलिए, ये इस गाड़ी का अभी ये जो सेंसर है ये ख़राब है और इसमें सेंसर को चेंज कैसे करना है, कहाँ पे उसकी लोकेशन क्या है, उसे कैसे चेंज करना है, ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो पहले देखिए, स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, ये इंजन लाइट भी ऑन होती है और बैटरी ये भी, अभी तो मैंने ऑफ कर दिया है, लेकिन स्टार्ट ही नहीं होगा। ये फिर ट्राई करते हैं। ये देखिए, ये स्टार्ट नहीं होगा, ये क्योंकि इसका सेंसर ख़राब है। अब ये सेंसर को रिप्लेस करना और दूसरा सेंसर लगाना मैं अभी ये बताऊंगा। तो चलते हैं इंजन की जानिब। जी फ्रेंड, तो देखिए अभी यहाँ पे ये सेंसर है, इसके अंदर यहाँ ये केम शाफ्ट के साथ ही होता है। तो इसको कैसे ओपन करना है, यहाँ से सबसे पहले ये पाइप इसका निकालेंगे, और ये ये देखिए, इसको उतारने के लिए और ये दूसरा सेंसर है जो भी मैंने नया इसमें लगाना है। ये बहुत ईजी है, आप खुद ही कर सकते हैं। ये इसका जैक जो है ये लगा दें, ये लगा दें जी। तो अब स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये इंजन स्टार्ट हो चुका है। तो ये सेंसर जो है ये बहुत अहम होता है।
आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।